नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू स्टडी न्यूज़। UNGA यानी यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में पाकिस्तान ने अपना वही पुराना रोना रोया है POK को लेकर, और फिर से कश्मीर के मुद्दे को UN में उठाया और तालिबान की वकालत भी की। ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का 76वां सेशन था। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान UNGA में शामिल नहीं हुए, बल्कि उन्होंने अपने स्पीच का एक वीडियो बनाकर UNGA में भेज दिया था, जिसकी क्लिप आपको मैं दिखाता हूँ। Mr. President, the worst and most pervasive form of Islamophobia now rules India. The hate-filled Hindutva ideology propagated by the fascist RSS BJP regime has unleashed a reign of fear and violence against India's 200 million Muslim strong community. Mob lynching by cow vigilantes, frequent pogroms such as the one in New Delhi last year. तो देखिए, यहाँ पर ये RSS और BJP को हिंदुत्व को इस्लामोफोबिक बता रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि भारत में हो रहे कश्मीरियों पर अत्याचार की झूठी अफवाह भी फैला रहे हैं और बातें कर रहे हैं। Enterprise. New Delhi has also embarked on what it ominously calls the final solution for Jammu and Kashmir dispute. It has undertaken a series of illegal and unilateral measures in occupied Jammu and Kashmir since 5th August 2019. इसके बाद यहाँ पर ये हमारे कश्मीर की बेबुनियादी बातें करके UNGA का समय बर्बाद कर रहे हैं, और आर्टिकल 370 वापस करने की बात कर रहे हैं, जो भारत सरकार ने आर्टिकल 370 और 35A कश्मीर से हटाया था। The most recent example of Indian barbarity was the forcible snatching of the mortal remains of the great Kashmiri leader, Sayyid Ali Shah Gilani, from his family, denying him a proper Islamic funeral and burial in accordance with his wishes and the Muslim tradition. Devoid of any legal or moral sanction, this action has been against the basic norms of human decency. I call on this General Assembly to demand that Sayyid Gilani's mortal remains be allowed to be buried in the Cemetery of Martyrs with the appropriate Islamic rites. Mr. President, Pakistan desires peace with India as with all its neighbors. But sustainable peace in South Asia is contingent upon resolution of the Jammu and Kashmir dispute in accordance with the relevant United Nations Security Council. इसके बाद इन्होंने आतंकवादी सैयद गिलानी को एक शहीद बताकर पेश किया, और मुस्लिम प्रथाओं के हिसाब से उसको दफनाने की बात की, और इमरान खान ने UN के सभी मेंबरों से डिमांड किया कि कश्मीर में UN वोटिंग करवाए और फैसला करे कि कश्मीर किस देश के साथ जाना चाहता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसके जवाब में UN ने क्या कहा, तो मैं बता दूँ कि UN ने कुछ भी नहीं कहा, और किसी भी सदस्य राष्ट्र ने ना कुछ किया है। इसके बाद UNGA के स्पोक्स पर्सन ने राइट टू रिप्लाई के तहत भारत को जवाब देने का मौका दिया। इस मामले में काउंटर रिप्लाई देने के लिए 10 मिनट का समय मिलता है। इमरान खान की स्पीच का काउंटर रिप्लाई ना तो हमारे देश के प्रधानमंत्री ने दिया, ना ही विदेश मंत्री जयशंकर प्रसाद जी ने दिया। इसका रिप्लाई हमारे देश की IFS स्नेहा दुबे ने दिया। उन्होंने साफ और स्पष्ट शब्दों में हर एक झूठ का जवाब दिया। are limited to 10 minutes for the first intervention and 5 minutes for the second intervention, and that delegations must take the floor from their seats. I now give the floor to the representative of India. Mr. President, we exercise our right of reply to one more attempt by the leader of Pakistan to tarnish the image of this August forum by bringing in matters internal to my country and going so far as to spew falsehoods on the world stage. While such statements deserve our collective contempt and sympathy for the mindset of the person who utters falsehood repeatedly. अब यहाँ पर इन्होंने कहा कि किसी व्यक्ति के द्वारा एक ही चीज के लिए बार-बार झूठ बोलने पर मुझे सांत्वना भी है, और ऐसे व्यक्ति की दिमागी हालत की संवेदना भी है। एंड
malicious propaganda against my country and seeking in vain to divert the world's attention from the sad state of his country where terrorists enjoy free pass while the lives of ordinary people, especially those belonging to the minority communities, are turned upside down. Mr. President, member states are aware that Pakistan has an established history and policy of harboring, aiding, and actively supporting terrorists. फिर इसके बाद यहाँ पर इन्होंने कहा है कि UNGA जैसे महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म का पाकिस्तान गलत ढंग से प्रयोग कर रहा है और अफवाह फैलाने का मिसयूज कर रहा है कि पाकिस्तान की ज़मीन आतंकवाद के लिए इस्तेमाल की जा रही है और वहाँ पर कई आतंकवादी ऐसे खुले घूम रहे हैं जो UN द्वारा लिस्टेड हैं. Mr. President, we marked the solemn occasion of the 20th anniversary of the 9/11 terror attacks just a few days back. The world has not forgotten that the mastermind behind that dastardly event, Osama bin Laden, got shelter in Pakistan. Pakistan leadership continues to glorify him as a martyr. इसके बाद इन्होंने यहाँ पर कहा कि अमेरिका में हुए सबसे बड़े हमले 9/11 का शोक दिवस अभी हाल ही में मनाया गया है. इस साजिश के पीछे आतंकवादी ओसामा बिन लादेन का हाथ था जिसे पाकिस्तान ने पना दिया हुआ था और ये बात सभी जानते हैं. और लगातार ओसामा बिन लादेन जैसे आतंकवादी को पाकिस्तान शहीद घोषित करने में लगा हुआ है और लगातार आतंकवादी गतिविधियों को सही ठहरा रहा है और पाकिस्तान जैसे देश की बात गंभीरता से नहीं ली जा सकती. Our region, in fact, the entire world has suffered because of their policies. On the other hand, they are trying to cover up sectarian violence in their country as acts of terror. Mr. President, this is also the country that still holds the despicable record in our region of having executed a religious and cultural genocide against the people of what is now Bangladesh. As we mark the 50th anniversary this year of that horrid event in history, there is not even an acknowledgement, much less accountability. Today, the minorities of Pakistan, the Sikhs, the Hindus, the Christians, live in constant fear and state-sponsored suppression of their rights. This is a regime where anti-Semitism is normalized by its leadership. ये अपने funds का use आतंकवादी गतिविधियों के लिए करते हैं, उनको हथियार पहुंचाने के लिए, training देने के लिए और उन्हें कई प्रकार की सुविधा प्रदान करने के लिए खर्च करते हैं. Finally, Mr. President, let me reiterate here that the entire union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh were, are, and will always be an integral and inalienable part of India. This includes the areas that are under the illegal occupation of Pakistan. We call upon Pakistan to immediately vacate all areas under its illegal occupation. और आखिरी में इन्होंने ये बोला कि कश्मीर भारत का एक अभिन्न अंग था, है और हमेशा रहेगा. पाकिस्तान को चाहिए कि पाकिस्तान जल्द से जल्द POK को भारत को वापस लौटाए, तभी रीजन में शांति का माहौल बन सकता है. तो आप समझ ही सकते हैं कि स्नेहा दुबे ने 10 मिनट के अंदर अंदर पाकिस्तान के हर प्रकार के झूठ और अफवाह और आरोपों का ठीक ढंग से जवाब दिया. फिर इसके बाद हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने हर एक क्षेत्र की बात की. उन्होंने UNGA में गरीबों के कल्याण की बात, जल आपदा प्रबंधन, ग्रीन एनर्जी, COVID-19 के बारे में, टेक्नोलॉजी के बारे में, आतंकवाद और अफगानिस्तान में तालिबानियों के द्वारा लोगों पर हो रहे अत्याचारों के बारे में चर्चा की. मैं आपको PM मोदी के स्पीच के कुछ अंश दिखा देता हूँ. I have great pleasure in welcoming His Excellency Narendra Modi, Prime Minister of the Republic of India. I invite him to address the General Assembly. Namaskar, Sathiyon. His Excellency Abdullah Shahid Ji, आपको अध्यक्ष पद संभालने की हार्दिक बधाई. आपका अध्यक्ष बनना सभी विकासशील देशों
और विशेषकर स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स के लिए बहुत गौरव की बात है। अध्यक्ष महोदय, मैं उस देश का प्रतिनिधित्व कर रहा हूं जिसे मदर ऑफ डेमोक्रेसी का गौरव हासिल है। लोकतंत्र की हमारी हजारों वर्षों की महान परंपरा रही है। इस 15 अगस्त को भारत ने अपनी आजादी के 75वें साल में प्रवेश किया है। हमारी विविधता हमारे सशक्त लोकतंत्र की पहचान है। एक ऐसा देश जिसमें दर्जनों भाषाएं हैं, सैकड़ों बोलियां हैं, अलग अलग रहन सहन खान पान है, ये वाइब्रेंट डेमोक्रेसी का बेहतरीन उदाहरण है। विकास सर्वसमावेशी हो, सर्वस्पर्शी हो, सर्वव्यापी हो, सर्वपोषक हो, यही हमारी प्राथमिकता है। बीते 7 वर्षों में भारत में 43 करोड़ से ज्यादा लोगों को बैंकिंग व्यवस्था से जोड़ा गया है जो अब तक इससे वंचित थे। आज 36 करोड़ से अधिक ऐसे लोगों को भी बीमा सुरक्षा कवच मिला है जो पहले इस बारे में सोच भी नहीं सकते थे। 50 करोड़ से ज्यादा लोगों को मुफ्त इलाज की सुविधा देकर भारत ने उन्हें क्वालिटी हेल्थ सर्विस से जोड़ा है। भारत ने 3 करोड़ पक्के घर बनाकर बेघर यानी होमलेस परिवारों को होम ओनर्स बनाया है। अध्यक्ष महोदय,